الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. محترم بھائیو اور معزز خواتین، سورہ کہف کی تفسیر کا یہ سلسلہ جو آپ کی خدمت میں پیش کیا جا رہا ہے، آج اس سلسلے کی جو کڑی ہے ہمارے سامنے وہ ہے آیت نمبر 101، آیت نمبر 102 اور آیت نمبر 103، اگر ٹائم رہے گا تو انشاءاللہ آیت نمبر 104، ان آیتوں کے تعلق سے بات آپ کے سامنے رکھی جائے گی. تو آج کی اس تفسیر کی پہلی آیت ہے، اللہ تبارک و تعالی کا ارشاد ہے کہ الذین کانت اعینہم فی غطاء عن ذکری وکانوا لا یستطیعون سمعا. یہ آیت نمبر 101 سورہ کہف کی، اور اس سے پہلے والی آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے جو پیش کیا تھا کہ ہم جہنم کو اس دن یعنی قیامت کے دن پیش کریں گے کافروں کے لیے. تو کافروں کے لیے کون سے کافر ہیں یہ، انہی کے بارے میں یہ ڈیٹیل پیش کی گئی ہے کہ الذین کانت اعینہم فی غطاء عن ذکری. او کافر لوگ، او نافرمان لوگ، او ناشکر لوگ، وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا انکار کرنے والے لوگ، اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک کرنے والے لوگ، یہ سب کی سب اس میں داخل ہیں. کہا کہ الذین کانت اعینہم فی غطاء عن ذکری، جن کی آنکھیں ہمارے ذکر سے، میرے ذکر سے پردے میں تھیں، جن کی آنکھیں میرے ذکر سے پردے میں تھی. فی غطاء، غطاء کہتے ہیں کور کو، جو ہے ڈھکن کو عربی زبان میں غطاء کہا جاتا ہے. تو جن کی آنکھیں کیا ہے، پردے میں تھی، آنکھوں کے سامنے پردہ پڑا ہوا تھا، کس چیز سے، ان ذکری، میرے ذکر سے، یعنی میرا ذکر کرنے کے بجائے، میرے یاد کے بجائے ان کی آنکھیں اس پہ پردے میں تھیں، ان کو کچھ نظر نہیں آ رہا تھا حق کیا ہے، حقیقت کیا ہے، اور دلائل اور براہین کیا ہیں، اس کائنات میں پھیلی ہوئی نشانیاں کیا ہیں، اور کتنے پروف ہیں اس کائنات میں جو رب واحد کی گواہی دیتے ہیں، اور جو دلیل ہیں کہ وہ تنہا ہے، اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں ہے، ہمیشہ سے ہے، ہمیشہ رہے گا، وہ حی ہے، قیوم ہے. یہ سب جو ہے جو اس کی صفات ہے، ان صفات کی گواہی دینے والے اور ان صفات پر دلالت کرنے والی اس کائنات کی نشانیاں یہ اپنی آنکھوں سے دیکھ نہیں پا رہے. یہ گویا کہ ان کی آنکھیں پردے میں تھیں، انہیں نظر ہی نہیں آ رہا تھا. آنکھ والے تو تھے لیکن حق کے معاملے میں اندھے تھے.
यही होता है। दुनिया कुरान में अल्लाह तबारक व तआला ने दूसरी जगहों पर भी इस तरह की बात जिक्र की है ऐसे लोगों के बारे में कि सुम्मुन बुकमुन उमियुन फहुम ला यरजिउ, गूंगे बहरे और अंधे, ये आंखें रखते हुए भी अंधे हैं। कुरान में अल्लाह तबारक व तआला ने इनके बारे में पेश किया, लहुम आयुन ला युबसिरुना बिहा, इनके पास आंखें तो हैं लेकिन ये देखते नहीं हैं उससे। आंखें हैं आंखों के होते हुए भी ये अंधे हैं। एक तो अंधा वो होता है जो वाकई माने में बिनाई से महरूम होता है, आंखों का अंधा होता है, लेकिन ये आंखों के अंधे नहीं थे लेकिन हक से अंधे थे, ये हक देख नहीं पा रहे थे। तो ऐसे तमाम लोग, यही लोग अल्लाह ताला के नाफरमान होते हैं, यही लोग अल्लाह ताला का इनकार करते हैं, ऐसे ही लोग मुलहिद होते हैं, ऐसे ही लोग मुशरिक होते हैं, और ऐसे ही लोग हक के रास्ते का इत्तेबा नहीं कर पाते, हक को फॉलो नहीं करते हैं और हक के अलमबरदार नहीं होते हैं। ये कौन लोग हैं जो आंखें रखते हुए भी अंधे हैं? कहा क्या कहा, देखिए, الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري, जिनकी आंखें, आयुनहुम उनकी आंख है, हर आदमी के पास दो ही आंख होती है, लेकिन कहा गया उनकी आंखें, ये पूरे मजमुए के लिहाज से कहा गया है, यानी जितने भी इस तरह के अफराद हैं, अब सबका अगर जो है सबके बारे में सोचेंगे तो इन सब की आंखें, इन सब की आंखें क्या है, कारत आयुनहुम फी गितायिन, पर्दे में थी, इनकी आंखें पर्दे में थी, इस चीज से अन जिक्री, मेरे जिक्र से। अल्लाह ताला का जिक्र क्या है, अल्लाह ताला की याद क्या है, यह है दूसरा पॉइंट जो हमें इस आयत के अंदर जिस पर गौर करना है, जिसके बारे में सोचना है। पहला पॉइंट तो हमने आपके सामने पेश किया कि इनकी आंखों पर पर्दे पड़े हुए हैं, ये आंखें रखते हुए भी देख नहीं सकते थे, देख नहीं सकते थे, आंखें हैं लेकिन देख नहीं सकते थे, देखते नहीं थे इन आंखों से, इन आंखों को काम में नहीं लाते थे। कौन सी आंख, ये जाहिरी आंख नहीं, बसारत की आंख नहीं, बसीरत की आंख जिसे कहा जाता है, जिससे आदमी हक को देखता है। एक होता है दुनिया की चीजें देखना, दुनिया की चीजें देखने के लिए तो उनके पास आंख थी, एक मामूली सा कपड़ा खरीदने के लिए जाते हैं तो हम इन दुनिया की, हम इन आंखों से जो है आंखों की बिनाई से फायदा उठाते हुए हर तरह से उसे देखते हैं कि कहीं खराब तो नहीं। एक सब्जी खरीदने जाते हैं तो देखते हैं सब्जी सही है नहीं है, और भी चीजें और भी सामान खरीदने जाते हैं तो खरीदने से पहले ये देखते हैं कि ये सामान सही है या नहीं है। किस आंख से देखते हैं? इसी आंख से, जिस्म की इसी आंख से जो अल्लाह ताला ने हमारे जिस्म में फिट की है। अल्लाह तबारक व ताला ने हमें जो दो आंखें दी हैं, इन आंखों को काम में ला करके हम देखते हैं, हर चीज को देखते हैं जिनका ताल्लुक दुनिया से है। अगर कोई सामान नहीं देख पाए, गलती से गलत सामान आ गया, कितना नुकसान है मेरे भाइयों, इसका कितना नुकसान हो जाएगा किसी आदमी को। 10 रुपए का सामान है, 10 रुपये या 5 रुपए का नुकसान हुआ अगर थोड़ा खराब निकल गया तो। 100 रुपए का सामान है तो 50 रुपए का नुकसान हुआ, 20 रुपए का नुकसान हुआ, थोड़ी बहुत खराबी उसमें है। अगर जो है हजारों का सामान है, लाखों का सामान है, कितना नुकसान होगा, हजार और लाख का नुकसान होगा। इस दुनिया में ये थोड़ा सा नुकसान है, लेकिन जो हक की चीजें हैं, जो दीन की चीजें हैं, जिनका ताल्लुक दीन से है और जिनका ताल्लुक आखिरत की जिंदगी से है, कयामत के दिन जिन जो है कामों का, जिन बातों का एक वजन होगा, इन चीजों से तो बिल्कुल अंधे हो गए। कोई चीज इख्तियार करने से पहले देखते नहीं है कि सही है या नहीं है,
दुनिया की चीजें खरीदते हुए तो न जाने कितनी दुकानों के चक्कर लगा लेते हैं सिर्फ अच्छे से अच्छा सामान लेने के लिए। और पता नहीं ब्रांडेड, और ये ब्रांडेड है और ये वो है वो है, और भी कितनी वेबसाइटें, कितना कुछ है, और कहाँ कहाँ ढूंढते हैं, तलाश करते हैं किसके लिए, अच्छा सामान खरीदने के लिए। हक की तलाश में ये निगाहें कहाँ चली गई? हक की तलाश इन निगाहों से, इन निगाहों को, इन आंखों को अल्लाह ताला ने क्यों दिया है कि इंसान हक की तलाश करे? कहाँ चली गई थी ये आंखें? क्यों जो है आदमी दीन के मामले में, जिनका ताल्लुक आखिरत से है, उन चीजों को इख्तियार करने में ये नहीं देखता है कि ये सही है या नहीं है, ये कहीं गलत तो नहीं है, किसी से भी बात सुन लिया बस मान लिया, सही है या गलत है क्या है उसके बारे में तहकीक करना, रिसर्च करना, मालूमात हासिल करना, इसकी तरफ कोई तवज्जो नहीं। दुनिया की चीजें खरीदने के लिए 10 दुकानें देखते हैं, लेकिन जिसका ताल्लुक आखिरत से है, दीन से है, उसमें आंखों पे पर्दा पड़ जाता है, जो भी मिल गया बस जो है आंख बंद करके ले लिया। ऐसा क्यों है? ये अल्लाह ताला ने कहा कि जिनकी आंखों पर पर्दे हैं, दीन की चीजें इख्तियार करते हुए ये अपनी आंखें खोल के देख ही नहीं रहे हैं, अपनी बसीरत की आंखों से देख ही नहीं रहे हैं, कायनात में फैली हुई निशानियों को नहीं देख रहे हैं, अल्लाह तबारक व ताला की कुदरत और अल्लाह तबारक व ताला की वहदानियत की जो दलीलें इस कायनात में मौजूद हैं, उन दलीलों को नहीं देख रहे हैं, और न जाने कहाँ कहाँ जाकर के अपना माथा टेक देते हैं और किस किस से अपनी जरूरतें मांगने लगते हैं, ये भी नहीं सोचते कि जिनको हमारे हाथों ने खुद तराशा है और जिनको हम खुद ले जाकर के पानी में बहा देते हैं, उनसे हम अपनी हाजत क्या मांगे, क्या इतना भी नहीं सोच पाते उस वक्त? तो अल्लाह तआला ने कहा कि इनकी आंखों पर क्या है, पर्दा पड़ा हुआ है। किस चीज से पर्दा है? अल-ज़िक्री, मेरे जिक्र से। अब ये दूसरा पॉइंट है, पहला पॉइंट तो हमने बता दिया आपको, दूसरा पॉइंट क्या है? मेरे जिक्र से। अल्लाह ताला के जिक्र से क्या मुराद है यहाँ पे? क्या अल्लाह ताला के जिक्र से ये मुराद है कि आदमी बैठा तस्बीह के दानों पर अपनी उंगलियां घुमाता रहे तो ये अल्लाह ताला का जिक्र है, या कहीं कोने में बैठ करके अल्लाह तबारक व ताला की तस्बीह बयान करता रहे चाहे वो अपनी उंगलियों पर ही गिने, अल्लाह अकबर, सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, और भी जो अज़कार हैं, इन अज़कार को सुबह शाम अदा करता रहे, कहता रहे, याद करे और हमेशा इन अज़कार की पाबंदी करे कि अल्लाह ताला का जिक्र यही है। मेरे जिक्र से अल्लाह ताला ने क्या कहा? मेरे जिक्र से उनकी आंखों पर पर्दा पड़ा। अल्लाह ताला का जिक्र क्या है मेरे भाइयों? अल्लाह ताला का जिक्र क्या है? अल्लाह ताला को याद रखना, याद करना, ये क्या है? ये जिक्र का मतलब यही होता है, याद करना, याद रखना। जो अल्लाह ताला के इस जिक्र की तीन शक्लें, मैं तीन बड़ी बड़ी शक्लें बयान कर रहा हूँ, वैसे आप जो है जब उसकी तफसील करना चाहेंगे तो इससे भी ज्यादा भी किस्में हो सकती है। तीन बड़ी बड़ी शक्लें बयान, एक तो अल्लाह ताला का जिक्र यही है मेरे भाइयों, जो हम अजकार, जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अजकार बताए हैं सुबह के शाम के, और जो है सोकर सोने जाते हैं तो सो करके उठते हैं तो कोई भी काम करते हैं तो उस सिलसिले का जो जिक्र है, बैतुल खला जाते हैं तो उससे पहले हम क्या जिक्र करते हैं, क्या दुआ पढ़ते हैं, निकलते हैं तो क्या जिक्र है, जितनी भी चीजें, मैं कि जो है कोई एक बात नहीं पेश कर रहा हूँ, जितनी भी चीजें हैं जहां जहां हमारे दीन ने हमें हर मोड़ पर रहनुमाई की है हमारी, और हर मोड़ पर हमारे लिए अजकार की एक जो है जो है एक तवील जो है तफसील है हमारे पास जो है, कि कब कब हमें क्या क्या पढ़ना है। एक तो यही जिक्र है अल्लाह ताला का, यही जिक्र है। फिर इस जिक्र की मेरे भाइयों तीन किस्में हैं, इस जिक्र की तीन किस्में। ये जिक्र जो किया जाता है ना अल्लाह ताला का, जो आप मुख्तलिफ दुआएं पढ़ते हैं, अजकार पढ़ते हैं, तो उसके लिए मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि इसकी भी तीन शक्लें होती हैं।
एक शक्ल ये है कि आदमी जबान से सिर्फ ये अज़कार पढ़ता है, उसके दिल में कुछ भी नहीं है इसके बारे में। दिल उसके साथ नहीं होता है अज़कार पढ़ने में, सिर्फ जबान से अज़कार अदा कर रहा है, दिल में कुछ नहीं है। कितने लोग हैं आप देखेंगे कि तस्बीह के दानों पर उनकी उंगलियां तो जो है थिरकती रहती हैं, उंगलियां तो गर्दिश करती रहती हैं, उंगलियां घूमती रहती हैं और जबान से गाली गलौज भी करते रहते हैं। तो क्या है, दिल नहीं है साथ में। हम सोने के टाइम पर जिक्र करते हैं, सोकर उठने के बाद दुआएं पढ़ते हैं, जबान से हमने दुआएं याद कर ली है, जबान से पढ़ते तो हैं, लेकिन ये क्या दुआ हम पढ़ रहे हैं, कौन सी दुआ हम कर रहे हैं, क्या हम कह रहे हैं, कुछ पता नहीं। इसीलिए दिल साथ नहीं होता है, सिर्फ जबान से ये अल्फाज अदा होते हैं। तो ये जिक्र मेरे भाइयों, इसमें वो तमाम लोग, इस किस्म में वो तमाम लोग दाखिल हैं जो जिक्र अजकार याद तो कर लेते हैं, लेकिन इन अजकार के अंदर मानी क्या पाए जाते हैं, इन अजकार में क्या चीजें पाई जा रही हैं, क्या हम कह रहे हैं जबान से, कभी उसके बारे में गौर ही नहीं किया। तो जाहिर सी बात है, दिल कहाँ से साथ आएगा। आदमी जो जबान से कहता है उसी के खिलाफ उसका अमल होता रहता है। क्यों? क्योंकि दिल साथ में नहीं है, सिर्फ जबान से कह रहा है। तो इस जिक्र की मेरे भाइयों, ये जो अजकार हम पेश करते हैं, जो अजकार हमारे रसूल ने हमें बताए हैं, हमारे दीन में जो ये अजकार हमको बताए गए हैं, सिखाए गए हैं, इन अजकार को हम जो अदा करते हैं ना, इसकी क्या हमने कहा, तीन शक्लें होती हैं, तीन की तरह के लोग इसमें होते हैं। एक तो ये है कि आदमी सिर्फ जबान से अजकार तो अदा करता है, लेकिन उसके दिल में कोई चीज, इसीलिए इन अजकार का उसकी जिंदगी पर कोई असर नहीं पड़ता, कोई असर नहीं पड़ता इन अजकार का। जबान से कुछ कहता रहता है, जबान से चीजें अदा करता रहता है, लेकिन जिंदगी उसकी उन अजकार के मुआफिक नहीं हो पाती। आजकल ये भी एक चलन बना हुआ है, क्या बना हुआ है कि हम अल्लाह ताला के असमाए हुस्ना, उसे याद करना, वो बच्चों को याद कराना, चलो अच्छी बात है, लेकिन वो सिर्फ जबान से कहना ये मकसद थोड़ी ना है उसका। उसको याद करने के साथ अल्लाह तबारक व तआला के ये नाम का क्या इसके अंदर मानी पाए जाते हैं, और उसके मुताबिक अपनी जिंदगी को ढालना, ये असल में अल्लाह का जिक्र होता है, जबान से भी और दिल से भी। लेकिन अक्सर क्या है, पहली किस्म जो हमने बताई कि जबान से लोग अज़कार अदा करते हैं और उनके दिल में वो चीज नहीं रहती है जो जबान से अदा होती है। और मैंने आपसे कहा इसमें वो तमाम लोग दाखिल हैं जो अज़कार याद तो किए हैं, लेकिन अज़कार के अंदर मानी क्या पाए जाते हैं उससे उनका कोई ताल्लुक नहीं, उसके बारे में कभी उन्होंने गौर नहीं किया। अब उसके बाद मैं आगे आपको फिर बयान करना चाहूंगा इन अज़कार के ताल्लुक से लोगों की दूसरी किस्म। दूसरी किस्म उन लोगों की है जो जबान से अदा भी करते हैं अज़कार, और उनके दिल में भी ये बात है कि मैं क्या कह रहा हूं, मैं कौन सा जिक्र पढ़ रहा हूं, दिल में भी उनके ये बात होती है। तो उनकी जबान और दिल दोनों साथ में है अदा करने के वक्त में, और यही असल होना यही चाहिए मेरे भाइयों, यही असल चीज है, और इसी के मुताबिक हमारी जिंदगी भी ढलनी चाहिए। जब कहते हैं कि अल्लाहु अकबर, तो मतलब क्या है, अल्लाह सबसे बड़ा है, और इसका मतलब ये हुआ कि हम इस दुनिया में रहते हुए अल्लाह को सबसे बड़ा माने, और अल्लाह ताला की किबरियाई के सामने कोई भी चीज नहीं आनी चाहिए। जब आदमी अल्लाह अकबर कहता है और साथ में उसके सामने ये तसव्वुर भी रहता है, दिल में उसके ये बात है अल्लाह सबसे बड़ा है, इसका मतलब ये है कि दुनिया में चाहे दुनिया की बड़ी से बड़ी ताकत क्यों ना हो, ये हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकती, क्योंकि इन सबसे बड़ा कौन है, अल्लाह ताला है। अगर हम उस अल्लाह के हो गए तो ये दुनिया में किसी के लिए भी कोई बड़ाई नहीं। बड़ाई किसके लिए है, अल्लाह ताला के, वो सबसे बड़ा है। तो
ये चीज आनी चाहिए। आदमी अपने सामने वालों को बड़ा समझ करके न जाने दीन के खिलाफ क्या क्या कर जाता है। क्यों ऐसा हो जाता है? सामने वाले को बड़ा समझ लिया, उससे इतना डर गया कि अपने दीन को ही भूल गया, अपनी आखिरत को ही भूल गया, सब कुछ भूल गया। क्यों? अल्लाह अकबर कहता तो है, लेकिन अल्लाह अकबर में क्या तसव्वुर आना चाहिए, दिल में वो चीज नहीं होती, और उसकी जिंदगी पर इसका क्या असर होना चाहिए वो कोई चीज नहीं होती। कहता है ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, एक जिक्र है, बार बार करना चाहिए इस जिक्र, बहुत जो है अल्लाह ताला को यह जिक्र बहुत पसंद भी है। ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, आप भी बार बार कहते रहते हैं, कलिमे तैयबा ये है, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह के सिवा कोई माबूदे बरहक नहीं। आदमी जबान से ला मरतबा भी ला इलाहा इल्लल्लाह कहे और उसके दिल में ये चीज ना हो, उसकी जिंदगी में ये चीज ना हो, जिंदगी में ऐसा हो जाए कि जबान से तो कहता है, कब्रों पर जा करके वहां भी कहता है ला इलाहा इल्लल्लाह, और कब्रों पर सजदा भी कर देता है, किसी बड़े आदमी के सामने सजदा कर देता है, पांव पर गिर जाता है, उसके पांव पर गिर जाता है, अपनी पेशानी टेक देता है, ये कहने के साथ कि ला इलाहा इल्लल्लाह, ये कहने के साथ कि अल्लाह अकबर, ये क्या है? ये तो दिल और जबान दोनों साथ में रहे तो जो आदमी अज़कार की पाबंदी करता है वो गलत रास्तों पे नहीं जाता है। तो असल यही होना चाहिए, दिल और जबान दोनों साथ में रहना चाहिए। जिक्र की ये तीसरी किस्म जो होती है, जो लोगों की जो किस्में है जिक्र के ताल्लुक से, ऐसे लोग जो सिर्फ दिल से जिक्र अल्लाह का जिक्र कर रहे हैं जबान से नहीं। ऐसी भी जगहें होती हैं जहां जबान से अल्लाह का जिक्र नहीं तो दिल में अल्लाह का जिक्र होता है, वो भी है, ऐसा भी होना पड़ता है। आप बैतुल खला में हैं जैसे, और बैतुल खला में आपको अगर छींक आ जाए, आप अपनी जो है जरूरत में इस्तिंजे के लिए गए हुए हैं, आप टॉयलेट में हैं, आपको छींक आ गए, छींक आने के बाद क्या कहना चाहिए? अल्हम्दुलिल्लाह कहना चाहिए। अब आप वहां पर जबान से अल्लाह का जिक्र नहीं कर सकते तो क्या है, दिल से अल्हम्दुलिल्लाह, ये दिल से अल्लाह का जिक्र। दिल से का मतलब क्या होता है? आपकी जबान उस वक्त हरकत नहीं करती है, लेकिन आप दिल से अल्लाह जो है अल्हम्दुलिल्लाह आपके दिल में है, तो ये दिल से अल्लाह का जिक्र हर हाल में होता है, उसमें कोई मसला नहीं। यहाँ तक कि अगर आप टॉयलेट में, तब भी जो है अपने दिल से अल्लाह का जिक्र करते हैं। आदमी हमेशा अपने दिल से अल्लाह का जिक्र करता है और हमेशा वह होना चाहिए, लेकिन अल्लाह ताला का ये जिक्र जबान से भी मतलूब है। और जब जबान से अल्लाह का जिक्र कर रहे हों तो जबान और दिल दोनों साथ में रहना चाहिए। ये मैंने आपको बताया, ये जिक्र की पहली किस्म बताई कि अल्लाह का जिक्र, अल्लाह के जिक्र से ये गाफिल रहे, अल्लाह की याद से ये गाफिल रहे, इनकी आंखों पे पर्दे पड़ गए, ये जिक्र की पहली किस्म थी। दूसरी किस्म क्या है, यानी पहली किस्म क्या है, ये अज़कार अदा करना, फिर मैंने उसकी तीन किस्में वो बयान बताई थी आपको। दूसरी किस्म ये है कि आदमी जब कहीं किसी गलत चीज की तरफ जाए, आत्मिक शहवत होती है इंसान के अंदर, क्या है, शहवत है इंसान के अंदर, गुनाह करने के का दाइया रखा गया है। इंसानों का मसला यह है कि उसमें एक नफ्स है जो उसको बुराइयों पर उभारता रहता है, जिसको नफ्से अम्मारा कहा जाता है, यानी बुराइयों पर उभारने वाला नफ्स है। तो गुनाह में कशिश होती है, गुनाह जो है अपनी तरफ, गुनाह लोगों को अपनी तरफ खींचता है, इंसान का नफ्स इंसान होने की वजह से उसकी तरफ माइल भी होता है, जाता भी है, कदम उठने भी लगते हैं। तो ये अल्लाह का जिक्र क्या है, ये दूसरी किस्म क्या है कि इंसानी नफ्स जो मुख्तलिफ जो है शहवतों से घिरा हुआ है, दो किस्म की शहवत मशहूर शहवत है ये, एक तो जो है शर्मगाह की शहवत होती है, यानी जो है और दूसरी जो है पेट की शहवत होती है, खाने पीने की। दोनों शहवतें इंसान की होती हैं, और ये दोनों ऐसी ख्वाहिशात हैं कि इन ख्वाहिशात की वजह से इंसान कभी हक के रास्ते से,
हट जाता है और हक का रास्ता छोड़ देता है। दूसरी भी इसी से जुड़ी हुई बहुत सारी शहवतें हो जाती हैं, शोहरत की शहवत, जाहो मनसब की शहवत, यानी आदमी चाहता है कि उसका कहीं ऊंचा मकाम मच जाए, कोई जो है वजारत मिल जाए, कोई ओहदा मिल जाए और समाज में ऊंचा मकाम मिल जाए। उसके लिए बहुत सारे गलत काम भी कर जाता है, गैर जो है दीनी काम और ऐसे शिरकिया काम भी करना पड़ जाता है जो उसे नहीं करना चाहिए। तो बहुत सी चीजें इस तरह की हो जाती हैं। तो ये जो शहवतें हैं इंसान की, शोहरत की शहवत, जाहो मनसब की शहवत, या जो है जिनाकारी की शहवत, या कहिए कि जो है पेट की शहवत जो भूख और प्यास की है, इंसान की जो ये शहवतें हैं मेरे भाइयों, जब इंसान को बशरी तकाजों की वजह से इस तरह के किसी गुनाह की दावत होती है, उसका नफ्स उसकी तरफ मायल होता है, तो ऐसे वक्त में जब ये इंसान अल्लाह को याद कर लेता है तो इस गुनाह से महफूज, उससे महफूज हो जाता है। तो ये मेरे जिक्र से, मेरी याद से उनके दिल, वो जो है उनकी आंखों पे पर्दे पड़ गए, जो ये कहा गया मेरे भाइयों, तो ये भी अल्लाह ताला की याद है, ये भी अल्लाह ताला की याद है, ये भी अल्लाह ताला की याद है। और ये ऐसी याद है अल्लाह ताला की जो इंसान को बुराइयों से रोक देती है, गलत रास्तों से इंसानों को रोक देती है, गलत रास्तों से बचाव हो जाता है उसका। मैं इसके लिए दो मिसालें आपके सामने पेश करता हूँ। एक मिसाल तो यूसुफ अलैहिस्सलाम की है। यूसुफ अलैहिस्सलाम जब जो है अजीज मिस्र की बीवी ने इनको जिना की दावत, बदकारी की दावत, सारे दरवाजे बंद कर लिए, ये दोनों तन्हा हो गए, ऐसे वक्त में इंसानी शहवत होती है और इंसान का नफ्स भी गुनाह की तरफ मायल होने लगता है, ऐसी शक्ल होती है। उस वक्त यूसुफ अलैहिस्सलाम उस गुनाह से महफूज रहे, भागने लगे, क्यों? अल्लाह को याद, अल्लाह की याद से मेरे भाइयों। कुरान की वो आयतें पढ़ जाइए, आपको जो है उन आयतों में इसका जवाब मिल जाएगा। वलकद हम्मत बिही व हम्मा बिहा लौला अन रुआ बुरहान रब्बी, के अजीजे मिस्र की बीवी ने उनके साथ बुराई का इरादा किया, और वो भी उनके साथ बुराई का इरादा कर लेती अगर ये अपने रब की निशानियों को, अपने रब की दलील को न देख ले। क्या है उस मौके पर? अल्लाह को याद, अल्लाह ताला की याद है। और जब अल्लाह ताला की याद है उस मौके पर, तो इंसान इन गुनाहों से महफूज रह जाता है और इन गुनाहों में मुब्तला नहीं हो पाता। ये अल्लाह ताला की याद है। दूसरी मिसाल आपके सामने पेश करता हूँ, सही बुखारी की, वो भी एक लंबी हदीस है। एक शख्स, वो अपनी चचाजाद बहन से, चचा की बेटी से बड़ी शदीद मोहब्बत करता था, बड़ी शदीद मोहब्बत करता था और चाहता था उसके साथ बदकारी करना, लेकिन अल्लाह की वो बंदी, अल्लाह तबारक व ताला की वो बंदी उससे हमेशा बचती थी। एक मर्तबा ऐसा हुआ कि बहुत मजबूर हो गई वो दुनिया के लिए, उसको पैसों की बड़ी शदीद जरूरत पड़ी, तो उसके उस चचाजाद भाई ने उसके साथ ये शर्त रखी मदद करने के लिए कि अगर तुम अपने जिस्म को मुझे सौंप दो तो मैं तुम्हारी मदद करने के लिए तैयार हूं। आखिर मजबूर होकर के उसने हामी भर दी, कहा ठीक है, पैसा उसे दिया और जब बदकारी का उसने इरादा कर दिया उसके साथ, तब उस लड़की ने उससे कहा, इत्तकुल्लाह वला तफुद्दल खातम इल्ला बिहक, कहा अल्लाह का तकवा है, अल्लाह से डरो, अल्लाह का जिक्र, अल्लाह की याद, अल्लाह की याद, अल्लाह ताला का तकवा इख्तियार करने के लिए कहा उसे, अल्लाह ताला की याद दिलाई मेरे भाइयों। जब अल्लाह ताला की याद दिलाई, उसकी आंखें पर्दे में नहीं थी, अल्लाह ताला की याद जब दिलाई गई, उसे अल्लाह ताला की याद आ गई और उस बदकारी के लिए जब वो पूरे तरीके से बैठ चुका था,
लड़की लेट चुकी थी, वो पूरी कैफियत थी, लेकिन उस जगह से भी वो उठ गया और अल्लाह ताला ने उसको उस बुराई से महफूज रखा, क्योंकि अल्लाह की याद, यह अल्लाह ताला की याद मेरे भाई, अल्लाह ताला की याद, ये अल्लाह ताला की याद की दूसरी शक्ल, दूसरी किस्म है कि अल्लाह ताला की याद से जब आंखें पर्दे में नहीं होती हैं, जब दिलों पर पर्दे नहीं होते, आंखों पे पर्दे नहीं होते, बसीरत के ये जो है आदमी अपनी बसीरत की आंखों से देख सकता है, अल्लाह ताला के बुरहान और अल्लाह ताला की दलीलों को जो है देख सकता है, अल्लाह ताला का सही तसव्वुर और सही जो है याद उसके जहन में रची बसी होती है, तो ऐसे मौकों पर महफूज रह जाता है आदमी अपना। ये अल्लाह ताला की जिक्र है मेरे का जिक्र है मेरे भाई। और कभी इंसान का दिमाग इससे गाफिल होने लगता है तो ये जो मजलिसें होती हैं, ये जो दर्स है तज़किया का दर्स, ये तज़किया का दर्स इसी के लिए होता है कि फिर से वो याद ताजा हो जाए। वज़क्किर फ़इन्न ज़िक्रा तन्फ़उल मोमिनीन, अल्लाह ताला ने कुरान में ही कहा कि वज़क्किर याद दिलाइए, वही जिक्र उसमें भी है, याद दिलाइए लोगों को। लोग अल्लाह ताला को भूल जाते हैं, भूल नहीं जाना है, अल्लाह ताला को याद रखना है, ये दूसरा वो जो है दूसरी किस्म है, अल्लाह ताला को याद रखना है। कहा ज़क्किर फ़इन्न ज़िक्रा तन्फ़उल मुमिनीन, ये याद दिलाना मोमिनों को फायदा पहुंचाता है, ईमान वालों को फायदा पहुंचाता है, जिनकी आंखों पे पर्दे नहीं है अभी, जिनकी आंखों पे पर्दे पड़ जाते हैं ना, तो फिर तो उनको याद दिलाने का कोई फायदा नहीं, लेकिन जिनकी आंखों पे पर्दे नहीं हैं और अभी पर्दे इतने दबीज नहीं हैं कि ये हट ना सके, इतने मोटे पर्दे नहीं हैं कि हट ना सके, तो ऐसे लोगों को जब याद दिलाया जाता है तो उस याद दिलाने का फायदा होता है मेरे भाई। कुरान में कई जगहों पर इसका है, फज़क्किर इन्नमा अंता मुज़क्किर, आप याद दिलाइए, आप याद दिलाने वालों में से हैं, रसूलों ने आकर के यही काम अंजाम दिया, पैगंबरों ने आकर के यही काम अंजाम दिया, अंबिया किराम ने यही काम अंजाम दिया कि अल्लाह के बंदों को अल्लाह की याद दिलाते रहे और अल्लाह ताला को जो है तो याद कराते रहे, अल्लाह ताला को याद करने की तरगीब दिलाते रहे। पैगंबरों का भी यही काम था और उम्मत का भी यही काम है, दुआत का भी यही काम है, जो भी इस रास्ते में काम करने वाले हैं लोगों को याद दिलाते रहे, तज़कीर करना, याद दिलाते रहना, ये उसकी दूसरी किस्म है। तीसरी किस्म क्या है? अल्लाह ताला का जिक्र, अल्लाह ताला का जिक्र यानी अल्लाह ताला को याद रखना, याद करना, उसकी तीसरी शक्ल मेरे भाई ये है कि कभी इंसान अपनी ख्वाहिशात से मगलूब हो करके, अपनी शहवतों से मगलूब हो करके गुनाह में पड़ जाता है। अक्सर इंसान गुनाहों में पड़ जाते हैं मेरे भाई, गलतियां होती हैं इंसानों से, गुनाह होते हैं इंसानों से। अब ये जिस टाइम गुनाह हुआ उससे, उस टाइम अल्लाह ताला की याद उस पर गालिब नहीं आ सकी, वो अल्लाह ताला को याद नहीं किया, पर्दे में रहा उससे, लेकिन गुनाह के बाद अल्लाह ताला की याद आई, गुनाह के बाद, गलती के बाद अल्लाह ताला की याद आई, ये अल्लाह का जिक्र कब? गुनाह के बाद हुआ। अब तक दो किस्में हमने बयान की है, तीसरी किस्म है ये। तीसरी किस्म में क्या है? गुनाह भी हो चुका है, गलती भी हो चुकी है, लेकिन गलती होने के बाद, गुनाह होने के बाद अल्लाह ताला की याद आई और रो रो करके अपने रब से अपने गुनाहों की माफी चाही, अपनी गलती का एतराफ किया और उससे तौबा किया, अल्लाह ताला से इस्तिगफार किया, मगफिरत की दुआएं की, तब क्या होता है? ये भी अल्लाह ताला का जिक्र है। ये जिक्र कब है? गलती होने के बाद। यही जिक्र किसने किया? आदम अलैहिस्सलाम ने किया। आदम अलैहिस्सलाम जब उनसे जो गलती हो गई,
जिस दरख्त के पास जाने से मना किया गया था चले गए, गलती हो जाने के बाद अब याद आई उनको, तो क्या कहा उन्होंने, अपने रब की याद आई तो कहा, रब्बना ज़लमना अनफुसना व इन लम तग़फिर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल ख़ासिरीन। ये है अल्लाह ताला की याद, अल्लाह ताला की याद की तीसरी शक्ल, अल्लाह के जिक्र की तीसरी शक्ल, के गुनाह हो जाने के बाद आदमी, एक इंसान जो बशरी तकाजे की वजह से उससे गुनाह हो जाता है, तो अपने रब के हुजूर हाजिर होकर के रोता है, गिड़गिड़ाता है और कहता है, रब्बना ज़लमना अनफुसना व इन लम तग़फिर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल ख़ासिरीन। ये हमारे रब, हमने जुल्म किया अपने आप पर, अगर तू माफ ना करे तो यकीनन हम घाटा उठाने वालों में से हो जाएंगे। ये घाटा, ये खसारा कौन सा? आखिरत का खसारा, जो आगे चल करके अभी इसी सूरह में आयत आएगी इसके ताल्लुक से भी। तो ये बात भी ज़हन में रखिए मेरे भाइयों, नोट कीजिए ये बात भी। ये आदम अलैहिस्सलाम की मैंने मिसाल दी आपको, ऐसे ही सहाबे किराम की मिसालें हैं। सहाबे किराम जिन्होंने जब कभी भी उनसे कोई गलती हुई, ऐसा नहीं था कि सहाबे किराम से कोई गलती कोई गुनाह हुआ ही नहीं, उनसे भी गलतियां हुई, उनसे भी गुनाह हुआ, लेकिन हमारे और उनमें फर्क क्या रहा कि जैसे ही उनसे गुनाह हुआ उन्होंने अपने रब को याद किया, और ये याद इतनी शदीद थी कि भागे भागे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होते और कहते कि मैं तो बर्बाद हो गया अल्लाह के रसूल, जो भी सजा है सजा मेरे ऊपर नाफिज कर दीजिए, दुनिया की सजा तो बड़ी हल्की है आखिरत की सजा से बचने के लिए। ये भी अल्लाह ताला की याद है। अल्लाह ताला अपने इन बंदों को भी बहुत पसंद करता है जो गुनाह के बाद अपने रब को याद करके गुनाहों से तौबा कर लेते हैं, इस्तिगफार कर लेते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि कुल्लु बनी आदम खत्ताउन व खैरुल खत्ताईन अत्तवाबून, कि सारे के सारे इंसान, उनसे गलतियां होती हैं, किसी से छोटी गलती किसी से बड़ी गलती, गलतियां तो इनसे होती हैं, लेकिन अच्छे लोग इनमें से, गलती करने वालों में से अच्छे लोग कौन है? जो तौबा करने वाले हैं, यानी गलतियां हो जाने के बाद उन गलतियों पर मुसिर नहीं रहते, अड़े नहीं रहते, बल्कि अपने रब को याद करते हैं। जिनके दिलों में उनके रब की याद होती है, जिनकी आंखों पर रब की याद से पर्दे नहीं होते हैं और अपने रब को याद करने वाले होते हैं, तो ये लोग गुनाह हो जाने के बाद इसी दुनिया में अपने रब से अपने गुनाहों की माफी चाह लेते हैं। इस तरह से इनके दिल भी अभी जिंदा हैं और इनकी आंखों पर भी अभी पर्दे नहीं हैं कि इन्होंने अपने रब को याद। तो कौन लोग मेरे भाइयों, कौन लोग ऐसे हैं कि जिन पर जहन्नम पेश की जाएगी, जो अपने रब को बिल्कुल ही भूल गए, कभी याद नहीं किया। ये जिक्र की तीनों किस्में, याद ही नहीं किया अपने रब को, तब क्या होगा? जो आदमी गुनाह पर गुनाह करता जाए या शिरको जो है कुफरों कुफरों शिरक में मुब्तला है और कभी भी अपने रब की निशानियों को इस कायनात में देख करके, या जो लोग उसकी तरफ दावत देते हैं उनकी बातें सुन करके, कभी भी वो अपने रब की तरफ नहीं आ पाया, या जो लोग गुनाहों में मुब्तला थे वो गुनाहों के बाद अपने रब को याद नहीं कर सके, जो अपने रब को बिल्कुल भूल गए, तो दुनिया में अपने रब को वो भूल जाएंगे तो कयामत के दिन उनका रब भी उनको भूल जाएगा। यहाँ क्या कहा देखिए, अल्लज़ीन कानत आयुनुहुम फी ग़िताइन अन ज़िक्री, जिनकी आंखें मेरे जिक्र से पर्दे में थी, वकानू ला यस्ततीउना समा, और
सुनने की ताकत नहीं रखते थे। ये सब तो बातें अभी आंख की थी, अब जिक्र में एक मसला होता है सुनने का भी। जब आप किसी को याद दिलाते हैं कुछ, तो जो आप याद दिलाते हैं आदमी खुद से तो भूला हुआ है, अब दूसरे के याद दिलाने पर याद आ जाए तो भी जो है गनीमत है, ये अच्छी बात है। तो याद दिलाने पर याद करने का जो मामला है, अब ये है कि जब कान खुले रहेंगे और आदमी सही तरीके से बातें सुनेगा, जब बात सुनेगा तब न जा करके इसको जो है नसीहत दीन की बातें उस पर असरअंदाज होंगी। जब सुनेगा ही नहीं तब कैसे जो है उस पर असरअंदाज। तो अल्लाह ताला ने क्या कहा, उनकी आंखों पर भी पर्दे पड़े रहे कि उन्होंने कायनात की निशानियां नहीं देखी, कायनात में फैली हुई अल्लाह ताला की तौहीद की निशानियां वो नहीं देख सके। और क्या था मामला, कि इनके कानों में भी पर्दे पड़े हुए थे जिसकी वजह से ये सुन नहीं सके, सुनने की ताकत नहीं रखते थे। और क्या था इनका मामला, वकानु ला यस्ततीउना समा, सुनना, और वो सुनने की ताकत नहीं रखते थे। ला यस्ततीउन, ताकत नहीं रखते थे, सुनने की ताकत नहीं रखते थे। सोचिए मेरे भाई, न देख पाए न सुन पाए, कान था सब कुछ सुनते थे, नहीं सुनते थे तो क्या नहीं सुनते थे, जो तज़कीर होती थी, जो याद दिलाया जाता था रब के को जो है याद करने के लिए जो कहा जाता था, रब की निशानियों को देखने के लिए जो कहा जाता था, इन बातों को सुनते ही नहीं थे, सुनते ही नहीं थे। यहां तो कहा गया सुनने की ताकत ही नहीं रखते थे। जब अल्लाह ताला कानों में पर्दा डाल देगा, आंखों के सामने पर्दा आ जाएगा, तब तो न देख सकेंगे न सुन सकेंगे, तब तो ये बहरे भी हो जाएंगे, गूंगे भी हो जाएंगे और अंधे भी हो जाएंगे। जैसा अल्लाह ताला ने कहा कुरान में दूसरी जगह पर, लहुम आज़ानुन ला यस्माउना बिहा, उनके कान तो हैं लेकिन सुनते नहीं। जो आदमी खुद से बहरा बन जाए, हक की बात सुनना न चाहे, तो अल्लाह ताला उसके हक के कबूल करने की जो सलाहियत होती है वो छीन लेता है, और ऐसे ही लोगों के दिलों पर मोहर लग जाती है, यानी सील लग जाती है। अब उसके बाद हक की बातें न वहां पहुंच पाती हैं, और न हक की बातों की तरफ उसकी रहनुमाई हो पाती है, और न हक बात वो सीख पाता है न समझ पाता है, और फिर इसी में वो दुनिया से चला भी जाता है। ये वही लोग हैं जिनकी आंखों पर भी पर्दे हैं और जिनके कान भी बंद हैं, जिसकी वजह से वो सुनने की ताकत नहीं रखते। ये चंद बातें थी मेरे भाई इस आयत के ताल्लुक से। तो एक ही आयत पर बात आज हुई और वक्त भी खत्म हो गया तकरीबन, तो इसलिए अब हम भाइयों से गुजारिश ये करेंगे कि इंशाअल्लाह, चूंकि अब ये तज़किर की ही क्लासें होती हैं, तज़किया ही की क्लासें होती हैं ये, और कुरान से बढ़ करके मेरे नज़दीक और किसी भी मुसलमान के नज़दीक तज़किर के लिए इससे बढ़कर कोई चीज़ नहीं हो सकती, इसीलिए हमने जो है तज़किए में हमेशा कुरान की आयतों को ही सामने रखा है, और उसी कुरान की आयतों से ही उसी की तफसीर बयान करके लोगों को याद दिलाते हैं, रब की याद दिलाते हैं। और मुझे यकीन है कि आज के दर्स में भी हम पहले से ही अल्लाह ताला का फजलो करम है, और हमें आप सबके बारे में यही यकीन रखता हूँ कि आप अपने रब को पहले से भी याद रखे हुए हैं, और आगे भी आज के इस दर्स के बाद भी उस ईमान में जरूर इजाफा हुआ होगा, और आगे से ये याद और बढ़ जाएगी। ये चंद बातें थी इस आयत के ताल्लुक से। अब हमारा दूसरा दर्स होगा, और ये भी खिलाफत राशिदा का दर्स है,